भारत माता की जय। वंदे मातरम। बोलिए सर। बचाओ, वृक्ष लगाओ, उनकी सुरक्षा करो, सेफ करें, सुरक्षा करें, बीच बीच में पानी भी दें, पानी दें, सिर्फ पौधा ना लगाएं, उनका केयर भी करें जय और श्री राम। पर्यावरण से जुड़ें। पर्यावरण से जुड़े। उनमें सबसे अच्छे हमारे कार्यकर्ता हैं एक्स चीफ गेस्ट पवन अंकल जी और शर्मा जी प्लस राकेश सर बम भोले ग्रुप के सभी मेंबर और बम और भोले का सभी मेंबर अंकल भी हैं। का धीरे धीरे लगाव बढ़ रहा है। श्यामल दा अंकल भी हैं।